भाई साहब ने पेटी ली है दस किलो का आम बता रहे हैं कि ये दस किलो आम है इसके अंदर और आम बड़ा जबरदस्त है सलाम नाजरीन हम अभी इस वक्त मौजूद हैं सब्जी और फ्रूट मंडी के गेट के बिल तो पहले हम आपको यहाँ का विजिट कराएंगे और फिर हम मंडी के अंदर आपको दिखाएंगे कि ये बड़ा व्यापारी बड़ा काम किस तरीके से कर रहा होता है किस तरीके से तरीके में ये चीजें जा रही होती हैं दुकानों के लिए किस तरीके क्या तरीक़ेकार अपनाया जाता है और अभी हम आपको एक एक चीज़ का हम आपको दिखाएंगे कि यहाँ पे तरबूज भी रखे हुए हैं गर्मा है तो पानी बहुत सारी चीज़ें है तो आइए हमारे साथ आइए तो मेरे भाइयों दोस्तों बात दरअसल ये है कि देखें ये माशाल्लाह ये सुजुकी लोड हुई हुई है बंद पेटियां हैं इसके रेट ही अलग होते हैं आलूचे आपको नज़र आ रहे हैं आड़ू नज़र आ रहे हैं आगे सेब नज़र आ रहे हैं अभी आपको मज़ीद बहुत सारी ये ख़ूबानियाँ नजर आ रही हैं अभी आम भी नज़र आएँगे आपको और ये आलूचे अलग अलग क्वालिटियाँ अलग अलग वेराइटियाँ और बहुत लो क्वालिटी भी है बहुत हाई क्वालिटी भी है मगर रेट सबके बहुत मुनासिब होते हैं एक चक्कर आप मंडी में लगा देखे देखें आम कितने जबरदस्त क्वालिटी के नजर आ रहे हैं आपको सत्तर अस्सी साठ सत्तर अस्सी साठ बंद पेटी का रेट ये होता है यहां पे तो आप एक बार चक्कर लगा के देखें देखें गोदाम के गोदाम भरे पड़े हुए तो अच्छा, कि नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आगे फिर हम आपको मजीद वीडियो दिखाते हैं फालसे का भी अभी सीजन चल रहा है तो रिटेल में भी आपको फालसे मिल जाते हैं और होलसेल रेट पर भी आपको मिल जाते हैं अगर अभी तक चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। हम यहाँ पे शॉप के अंदर आ चुके है। किलो ये दपा? दपा है, दो सौ रूपए है है? वाले, वाले किलो अच्छा और ये पपीता पपीता सौ रुपए किलो खूबानी खुबानी देसी खुबानी दो सौ रुपए किलो अच्छा अब आ जाते हैं मतलब आम लोग धड़ाधड़ जो है माशाल्लाह खा रहे हैं लेके जा रहे हैं तो आम क्या किलो चल रहा है आम अच्छे डेढ़ सौ एक सौ चालीस तो नाजरीन ये हजार रुपए की हमारे एक भाई साहब ने पेटी ली है दस किलो का आम बता रहे हैं कि दस किलो आम है इसके अंदर और आम बड़ा जबरदस्त है बहुत बड़े बड़े साइज के दरमियाने साइज के ये सब आम है तो जिन्होंने ली है उनसे हम बात करते हैं वीडियो में वो नहीं आएंगे तो आप जब तक ये सारे आम देखें और हम बात करते हैं और भाई से मालूम करते हैं असल वाले कुछ खास नहीं बस भाई समझ में आ गए आम तो लिया। अच्छा, तो हमने ले ये क्या किलो बताया आम हो गया सौ रुपए किलो तो इलाके में ये क्या किलो मिल रहा है अभी डेढ़ सौ का भी यही मंडी में मालूम किया अच्छा, वो लूज में बेच रहा था डेढ़ सौ रूपये का रास्ते में एक सौ चालीस रूपए तक का भी रेट दिया तकरीबन ये कह रहे हैं कि नौ किलो साढ़े नौ किलो पेटी समेत हो सकता है कि ये नौ नौ किलो के करीब हो तो दो चले बहुत मेहरबानी शुक्रिया जजाक अल्लाह आपने वक्त दिया तो नाजरीन आप लोग मंडी में आएंगे तो आपको किलो पे चालीस रुपए पचास रूपए ये बहुत फर्क पड़ेगा आप यहाँ आए मगर आपको पेटी सोच समझ के देख के लेनी होगी कि कभी कभी ये भी होता है कि पेटी आप लेके जाते हैं ऊपर माल साफ सुथरा होता है और अंदर अंदर दो चार पीस खराब निकल आते हैं तो वो जो बचत होती है वो सब आगे पीछे हो जाती है तो यहाँ के जो हमारे दुकानदार भाई हैं उनसे वो ये लोग वक्त नहीं दे पा रहे मसरूफ़ हैं तो बात करने की कोशिश करते हैं भाई से असल जी जी जी, जी असल सर जी ये कौन से आम की कितने की पेटी चल रही है ये तो मुख्तलिफ रेट है आपको तो बता दिया मेरा भाई का मतलब है कि ग्यारह सौ के भी चलते हैं ग्यारह सौ पचास भी चलते हैं और ये जो सामने ये सरोली रखा हुआ सरोली तो नहीं है छोटा तो पड़ी तो है और ये साढ़े सात सौ किलो की पेटी है। तो मतलब आपके सामने है, है, ये किलो की पेटी है और सात सौ साढ़े सात सौ का ये रेट है और अब आप ये है कि यहाँ पे आम ही आम गया है तो आप मंडी विजिट कीजिएगा और इन आपको तजुर्बा होगा बड़े अच्छे आम यहाँ पे सामने रखे हुए होते हैं अंदर क्या है ये अल्लाह ही बेहतर जानता है मगर ऊपर से ये बहुत अच्छे होते हैं तो अपना ख्याल रखिएगा दुआओं में याद रखिएगा इन मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए असल वरहल वबरक